2 दिन में गोरा होने की टेक्निक देखिए। जब एक कौवा पत्थर के ऊपर थूकता है तब वो वहाँ पर एक एक करके और थूक की लार जोड़ता है, जिसे थूक की परतें बनती जाती हैं। जब वो लार सूख जाती है तो उससे एक सख्त कटोरे जैसा घोंसला बन जाता है। कुछ लोग गुफाओं की दीवारों से इन घोंसलों को निकालते हैं और उसे साफ करके एकदम सफेद बनाते हैं। फिर इन घोंसलों को पकाया जाता है और पकने के बाद जब ये गाढ़ा सूप बन जाता है तब लोग उसे खाते हैं। उनका मानना है कि इससे आपकी स्किन एकदम गोरी दिखने लगती है। लेकिन एक घोंसला बनाने में कौवे को कई हफ्ते लग जाते हैं, इसलिए ये बहुत महंगे बिकते हैं।